हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Infinix Note 40 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से फ़ोन करते समय फ़ोन से आवाज़ नहीं आ रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप लिखा हुआ है ना, इसे टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल का जो स्पीकर होता है ना, स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण फोन करते समय फोन से आवाज नहीं आती है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है। देखिए, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। नीचे आपको सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ऑनलाइन अपडेट का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार बार रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है, ठीक है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे तरीके आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।